ये है गाड़ी रीबॉर्न भाई, इसको लगाएंगे। अब ये है इसकी पुरानी कंघी, ये है इसके पावर स्टीयरिंग की किट। कंघी हो गई है फिट मोटर वाली, ये मोटर वाली कंघी है। अब इसको इलेक्ट्रिक करने लगे हैं। ये इसकी किट है, अब इसको फंसाते हैं अंदर तो कनेक्शन वगैरह करते हैं। वायरिंग हो गई ये इसकी, ये इसका कंप्यूटर वाला ग्रिप है पहला वायरिंग वाला। उसके अंदर ये जो थिम्बल डाला है ना हमने, ये है आरपीएम का थिम्बल, 1 2 3 नंबर। कई कंप्यूटर आते हैं उनके अंदर ये जर्मन तार होती है, इसके अंदर ये तार डालनी पड़ी हमें। 2 ये कैन की वायरें हैं, ये कैन की वायरें हैं, ये आरपीएम का सिग्नल है। वायरिंग इसकी आएगी वहाँ से, वायरिंग अंदर डाल दी हुई है। ये वायरिंग है, ये जो तारें 2 है ना, ये हमारी कम्युनिकेशन की तारें हैं, कैन कम्युनिकेशन की। ये 2 तारें ये सीधी कंप्यूटर को जाएंगे, हमारे वायरिंग वाला ग्रिप है जो। उसके बाद है ये तार, ये ब्लू तार, ये ब्लू तार है ना, ये आरपीएम का सिग्नल है जो कंप्यूटर के अंदर जा रही है ना तार, 3 नंबर तार, ये वाली है आरपीएम का हमारा सिग्नल। उसके बाद है ये वाली ग्रे तार, ये वाली ग्रे तार 2 नंबर तार रेड के साथ नीचे वाली, ये वाली है ना रेड के तार, 2 नंबर तार, ये है इग्निशन का करंट, स्विच का करंट देना है। उसके बाद है ये वाली तार, ये वाली है हमारी डायग्नोज की, जो स्कैनर कनेक्ट करते हैं ना हम, ये उसकी तार है। ये हमने सीधी फ्यूज़ बक्से के अंदर लगेगी। ये 2 तारें हैं ना, ये मोटी तार ब्लैक है, ये अर्थ है, और ये जो रेड है, ये वाइट है, ये हमारा डायरेक्ट करंट है। और ये जो डायग्नोज की तार है, ये वाली 3 नंबर तार, ये हमारी फ्यूज़ बक्से के अंदर लगेगा। ग्रिप ये है, ये वाइट वाला ग्रिप है बड़ा, इसके अंदर आती है ये वाली तार। ये देख रहे हो, ये वाली ब्राउन कलर की तार लगाई है हमने, ये ब्लू तार के अंदर लगती है। ये हमारी है डायग्नोज की तार, इससे हमारा स्कैनर कनेक्ट होगा। वायरिंग होगी हुई है क्लियर। ये रिबॉन है जिसको पावर स्टीयरिंग लगाया हमने, डब्बी ये पड़ी हुई है, पावर स्टीयरिंग लगाया है, गाड़ी स्टार्ट है, पावर स्टीयरिंग क्लियर है अल्हम्दुलिल्लाह। ये पावर स्टीयरिंग के अंदर हम स्कैनर कनेक्ट करते हैं। ये स्कैनर कनेक्ट हो गया। नो फॉल्ट कोड। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी क्लियर है, पावर स्टीयरिंग चल रहा है। अभी गाड़ी ना ऊपर उठाई हुई है, गाड़ी क्लियर है, किट ये लगाई।